एक घने जंगल में हाप्स नाम का एक तेज खरगोश रहता था। हाप्स बेहतरीन दौड़ सकता था। उसे दरख्तों के दरमियान छलांग लगाना और दौड़ना बहुत पसंद था। हाप्स की तेज रफ्तारी के बारे में जंगल के तमाम जानवर जानते थे। हाप्स अक्सर अपनी तेज तरीन होने केशी करता था। वह दूसरे जानवरों को सुस्त होने पर छेड़ता था। एक धूप वाले दिन हाप्स का सामना टूबैक छुए से हुआ। टूबी धूप की रोशनी में नहा है घास के एक टिकड़े पर आस्ता आस्ता अपना रास्ता बना रहा था। हाप्स टोबी की सिस्तरवी पर हिंसा। ओ टोबी, तुम इतने आस्ता चलते हो। हाप्स ने अपनी नाक को हिलाते हुए कहा, मैं तुम्हारे गद चिकर लगा सकता हूं। टूबी ने पुरसकून नजरों से हाप्स की तरफ देखा। वो हाप्स के मजाक का आदी था। टूबी सुस्त था, लेकिन वह साबर और दाना भी था। तेज रफ्तार ये सब कुछ नहीं है। हाप्स, टूबी ने अपनी गहरी सुस्त आवाज में कहा, क्यों न हम एक दौड़ लगाएं, तब हमें पता चलेगा कि वाकई ये तेज कौन है। हाप्स आंखों में फूट पड़ा। एक दौड़, उसके और एक सुस्त छुए के दरमियान ये ख्याल मज़ाक का खेज लगा। लेकिन हाप्स टूबी की आंखों में अज़म देख सकता था। हाप्स अपनी बात साबित करना चाहता था, इसलिए वह दौड़ के लिए राजी हो गया। दौड़ की खबर जंगल में आग की तरह फैल गई। तमाम जानवर देखने के लिए जमा हो गए। अल्लू रेफरी बन गया। इसने एक नुक्ता आगाज और एक नुक्ता इख्तिताम का इंतखाब किया। जब अल्लू ने आवाज दी तो दौड़ शुरू हो गई। हाप्स बजली की तरह भागा। दूसरी तरफ टोबी ने आहिस्ता और मुस्तकिल तौर पर एक वक़्त में एक महातक कदम के साथ आगाज किया। हाप्स अपनी तौर पर एतमाद आगे बढ़ गया। इसने पीछे मुड़कर देखा तो टोबी बहुत पीछे था। हाप्स ने एक साएदार दरख्त के नीचे थोड़ी देर के लिए आराम करने का फैसला किया। टोबी कितना सुस्त है, हाप्स ने सोचा। मेरे पास आराम करने के लिए काफी वक़्त है। टोबी ने अपनी मुस्तकिल रफ्तार जारी रखी, ना रखा ना जल्दी की। सूरज आसमान पर बुलंद होता गया। दूसरे जानवर टोबी की हौसला अफजाई कर रहे थे। आहिस्ता लेकिन यकीनी तौर पर टोबी सोए हुए खरगोश से आगे निकल गया। हाप्स अपने ख्वाबों में गुम था। उसने देखा तक नहीं। आखिरकार टोबी नुक्ता इख्तिताम पर पहुंच गया। हजूम खुशी से झूम उठा। टोबी जीत गया था। बस फिर हाप्स जाग गया। उसने जमाई ली और खींचते हुए टोबी को ढूंढने लगा। अल्लू हाप्स के पास आया। हाप्स, अल्लू ने कहा, टोबी दौड़ जीत गया है। हाप्स को यकीन नहीं आया। वो टोबी को छुए से